जब्बर का गब्बर। चलो अभी एकदम भूख लग रहा है इसको देख के। नमस्कार दोस्तों, फूडी सन स्ट्रीट में स्वागत है आप सब लोगों का। अभी बहुत भूखा हूँ मैं। अभी सामने एक पिज़्ज़ा का शॉप दिखा था मुझे, वहाँ पे जाएंगे, पिज़्ज़ा खाएंगे। पिज़्ज़ा बहुत सारे हैं, वेजी में हैं और बर्गर्स है, ग्रिल सैंडविच है, पिज़्ज़ा नॉन वेज है, फ्रैंकीज है, फ्रेंच फ्राइज है, बहुत सारे हैं। लेकिन हम एक ही बोल रहे हैं यहाँ पे, चिकन चीज़ पिज़्ज़ा, क्योंकि यहाँ पे फेमस है वही है। चलो, ये है फ्रेंच फ्राइज। यस सर। अभी हम लोगों से बोले हैं चिकन चीज़ पिज़्ज़ा तैयार करने के लिए। ऑर्गन। अच्छा, ओरिगानो डाल चुका है, चिली फ्लेक्स है। में ऑनियन, ये भी मेरा एक फेवरेट है। वाह, क्या बन रहा है अपना पिज़्ज़ा। कैप्सिकम, बिल पेपर है, कैप्सिकम छोटे छोटे टुकड़े करके डाल दिया। क्या दिख रहा है, वाह। ये श्रेडेड चिकन। अच्छा, चिकन बोनलेस है, छोटे छोटे टुकड़े करके। इसको शायद बॉईल भी कर दिया है। यस, बहुत कलरफुल दिख रहा है, वाह। अभी एकदम भूख लग रहा है इसको देख के। चीज़ और एक बार ला रहे हैं। बिफोर चिकन వస్తుంది, తర్వాత चिकन తర్వాత వస్తుంది। एक लेयर चीज़ है और एक लेयर चिकन है और ऊपर से और एक लेयर चीज़। तो एकदम बढ़िया कॉम्बिनेशन। वाह, कितना कलरफुल दिख रहा है। और चिकन, वाह। ये अमूल का चेदर चीज़ है और इसके ऊपर और एक बार कोट कर रहा है। पहले डाला मोज़रेला ब्लैक, इससे पहले मोज़रेला ब्लैक, अभी अमूल चेदर चीज़। और ये डालने के बाद तो बहुत अब खूबसूरती और बढ़ेगी। वाह, लगता है मैं ऐसे ही खा जाऊंगा। ब्लैक पेपर, इसके ऊपर अभी ब्लैक पेपर है, ब्लैक पेपर पाउडर है। तो बाद में सीधा ओवन के अंदर जाएगा। यस, सीधा ओवन के अंदर। वाह, बहुत गर्म है ओवन। इसमें कितने देर पकाते हैं आप? 8 to 9 मिनट, 10 मिनट्स तक मैक्स। अच्छा, 10 मिनट्स के अंदर पक जाएगा पूरा। तो पिज़्ज़ा रेडी है, अभी बाहर आने जा रहा है। वाह, पक गया अच्छा तरीके से। चीज़ देख लीजिए कैसा पिघल गया है। हाँ, अभी इसको काटा जा रहा है 6 पीसेस में। बर्गर, सैंडविच, पिज़्ज़ा। चलो, पिज़्ज़ा तो बन गया है, अभी खाने की बारी। तो अपना पिज़्ज़ा रेडी है, चलो ले लेंगे। ये है अपना पिज़्ज़ा, जब्बर का गब्बर। चलो, नहीं यहाँ पे खाएंगे, जोर से भूख लग रहा है तो इसको जेट से खा लेंगे। वाह, ऊपर का पेपर जो है ना
बहुत खास दिख रहा है। और ये अभी पूरा भूख मिटने वाली है। बहुत अच्छा लग रहा है इसको देख के। वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आए तो प्लीज़ इसको चूज़ कर दीजिए, ज़बरदस्त पिज़्ज़ा है। क्या दिख रहा है यार, ऐसा वाला पिज़्ज़ा कभी नहीं खाया मैंने। इसको उठाएंगे। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे दूसरा मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए खाते रहिए पिज़्ज़ा।